बंधुगण पिलामानंकु काश हेबा एक साधारण कथा अटे। प्रायतः देखा जाए जे जेतेबेले पिलांकु काश होइथाय पितामाता बहुत नर्भस होई तुरंत डाक्तरଙ୍କ सहित जोगाजोग करती। आपनको भयभीत हेबार आवश्यकता नाही, कारण काश एक रोग नुहे, यह शरीर रे घटुवा अन्य किछि समस्यार संकेत अटे। कौन आपण जानती कि आयुर्वेदिक उपाय रे आपण काशर घरोई चिकित्सा मध्य करि परिबे। गोटे किंबा दुईटी नुहे, पिलामानकर काश को दूर करिया पई अनेक प्रकारर घरोई उपचार अछि, जहा साहाय्य रे आपण पिलामानक काश को दूर करि परिबे। जदि आपणक पिला को बारंबार ठंडा एवं काश हेउअछि एवं सेथि पई बारंबार डाक्तरक पाखकु दौड़ीबाकु पडुअछि, तेबे आजिर एही भिडियोटी को शेष पर्यंत निहाती देखंतु। एलोपैथिक मेडिसिन्स रो अधिक व्यवहार पिलामानक शरीर उपरे बहुत खराब प्रभाव पकाई थाए, तेणु आपण आयुर्वेदिक पद्धति व्यवहार करि परिबे। आसंतु जानिबा पिलामानकर काश पई घरोई उपचार कोन अटे बा कफ बाहर करिया पई आपण कोन सब सहज घरोई उपचार अपनाई परिबे। किंतु ता पूर्व मु आपण मानक कहि रखबी, जदि आपण माने जे हम चैनल को सब्सक्राइब कर नांदी तबे तळे थिबा सब्सक्राइब बटन ऊपर क्लिक करि हम चैनल को सब्सक्राइब करि नियंतु एवं पाखते नोटिफिकेशन बेल ऊपर निहाती क्लिक करंतु। या द्वारा हम जो नूतन वीडियो अपलोड करबी ता नोटिफिकेशन आपण माने प्रथम पाई परिबे एवं हम चैनल माध्यम रे बहु किछि शिखणीय जिंस आपण माने सिखिबा को पाइबे। प्रथमे जानिबा हनी एंड लेमन होम रेमेडीज फॉर कफ इन किड्स। बंधुगण महू पिलामानक काश भली समस्या को दूर करिया पई बहुत अधिक लाभदायक अटे। एथिरु बहुत सारा गुण मिली थाए। प्रथमे आपण एक पात्र को 1 चामच लेंबू रस नियंतु। एबे सेथिरे 2 रु 3 चामच महू मिसांतु। एबे एही दुईटी सामग्री को भलो भाबे मिसेई दियंतु। प्रत्येक 2 घंटा रे थरे पिलांकु एही मिश्रण पियांतु। पिलांको काश भली समस्या को दूर करिया पई लेंबूर प्रयोग बहुत अधिक लाभ पहुंचाई थाए। विटामिन सी रे भरपूर हेबा कारणरू लेंबू पिलांको इम्यूनिटी बढ़ाइबारे सहायता करिथाए। जदि 1 वर्ष रु ऊपर पिलांको आपण एहा पियाउछंती तेबे आपण एथिरे अल्प पानी निहाती मिसांतु। एहा होई गला प्रथम घरोई उपचार, जहा आपणको पिलार कफ बा कोल्ड भली समस्या को दूर करिया पई बहुत अधिक लाभदायक अटे। एहा सहित 1 ग्लास बा 1 कप गरम क्षीर रे आपण 1 रु 2 चामच महू मिसाई पिलांको देई परिबे। एही दुईटी उपाय रामबाण घरोई उपचार अटे। एही छोट प्रयोग ठंडा एवं काश उभय पई लाभदायक अटे। द्वितीय रे गार्लिक एंड हनी होम रेमेडीज फॉर कफ इन किड्स। छोट पिला मानकु ठंडा बा काश हेले गोटिए रसुण पाखुडारु चोपा काढी दियंतु एवं ताहाको एही परि बाटी दियंतु। एबे आपण एथिरे अल्प महू मिसांतु। एही दुईटी सामग्री को भलो भाबे मिसेई दियंतु। एबे आपण एहाकु पिलांकु चटेई दियंतु। दिनकु 2 रु 3 थरा आपण एहा पिलांकु चटांतु। एही प्रयोग सकाळु उठिला परे एवं 2 पहर तथा रातिरे सोइबा पूर्वरु करंतु। काश को दूर करिया पई एही घरोई उपचार बहुत अधिक लाभदायक अटे। तृतीय रे ग्रेप्स होम रेमेडी फॉर कफ इन चिल्ड्रेन्स। आपण काश को दूर करिया पई अंगूर रो सेवन करि परिबे। कफ काढिया पई अंगूर प्राकृतिक रूपे काम करिथाय। यह फुसफुस रे जमा कफ बाहर करि दिए। आपण प्रथमे 1 चामच अंगूर रस नियंतु। एबे एथिरे 1 चामच महू मिसांतु। एही दुईटी सामग्री को भलो भाबे मिसेई दियंतु। एही रस को पिलांकु सोइबा पूर्वरु अल्प पियांतु। पिलांको काश एवं कफ भली समस्या को दूर करिया पई एहा एक रामबाण घरोई उपचार अटे। चतुर्थ रे जिंजर होम रेमेडी फॉर कफ इन किड्स। पिलांको काश को दूर करिया पई अदार प्रयोग मध्य करि परिबे। प्रथमे आपण एक पात्र रे 1 कप पानी नियंतु एवं सेथिरे अल्प अदा काटी पकांतु। 1 कप पानी आधा कप हेबा पर्यंत आपण एहाको फुटांतु। तापरे आपण पानी को छाणी नियंतु। एबे आपण एथिरे 1 चामच महू मिसांतु। एबे एहाको पिलांको पीबाकू दियंतु। पिलांको काश एवं कफ भली समस्या को दूर करिया पई एहा मध्य एक रामबाण घरोई उपचार अटे। पंचम और शेष रे बासंग पत्र। बासंग पत्र मध्य आपणक पिलांको काश भली समस्या को दूर करिया पई बहु पुरातन काल रु होई आसुची। बासंग पत्र आपणक बाडी घर सहज रे मिली पारे। अनेक लोक एहाकु निज बाडी घरे लगेई थांती। प्रथमे आपण एही पत्र को बाटी एथिरु रस बाहर करि नियंतु। आपण 1 चामच बासंग पत्र रस नियंतु। एबे एथिरे आधा चामच महू मिसांतु। एबे एहाको भलो भाबे मिसेई दियंतु। दिनकु 2 थर एहा पिलांकु पियांतु। देखिबे आपणको पिलार काश कफ एवं ठंडा भली समस्या तुरंत भलो हेबो। आपण एही 5टी उपायरु कोनोसी गोटिए उपाय आपणाय पिलांको काश बा कफ भली समस्या को दूर करि परिबे। शेषरे चिल्ड्रेन्स डाइट इन कफ एंड कोल्ड डिजीज। पिलांकु काश हेले खाद्य पर ध्यान दियंतु। प्रथमतः पिलांकु पर्याप्त तरल पदार्थ दियंतु। द्वितीय जदि शिशुर बयस 6 मास रु कम अटे तेबे तांको पर्याप्त स्तन्यपान करांतु। या द्वारा काश ठीक हेबो, गला कर्कश मध्य आराम मिलिबो। तृतीय जदि शिशुर बयस 6 मास रु अधिक अटे तेबे तांको पर्याप्त मात्रा रे पानी एवं अन्य पेय दियंतु।
चतुर्थरे 1 वर्षରୁ अधिक बयस पिलामानंकु महु दियंतु। पंचमरे पिलार बयस 1 वर्षରୁ 5 वर्ष मध्य हेले तेबे तांको अधा चामच महु प्रतिदिन खुआंतु। षष्ठरे जदि आपणको पिला 6 रु 11 वर्ष अटे तेबे तांको छोटो चामच रे 1 चामच महु प्रतिदिन दियंतु। सप्तमरे ध्यान रखिबे महुर सेवन पर पिला ताहार दांत निहाती सफा करबा आवश्यक। अष्टम और शेष जदि आपणको पिला को काश 2 सप्ताह रु अधिक हेलानी बहुत अधिक सुखिला काश हेउछि काश हेबा समय निश्वास अटकी जाउछि बा दीर्घ स्वर करूछि ओजन कमी गलानी भोक जदि कमी जाइछि ओठ एवं नखर रंग जदि कला पड़ी गलानी तेबे एमिति स्थिति रे डाक्तरक परामर्श तुरंत करंतु। आशा करूछि आजिर एही घरोई उपचार आपनकु निहाती भल लागितिबो। जदि आजिर एही वीडियोटी आपनकु टिके भल लागते तेबे गोटे लाइक करंतु एवं एमिति प्रकार वीडियो देखा पय हम चैनल को सब्सक्राइब करंतु। तेबे बंधुगण आज पय एतिकी पुणी देखा नूतन सुंदर अध्याय। धन्यवाद।